तो हेलो भाई लोग, आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो स्वागत करते हैं हमारी नई वीडियो के अंदर। तो आप सभी को पता ही होगा, आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा कि आज का जो हमारी बात है, आज बात होने वाली है टॉपिक पे कि आपकी जो टाइपिंग स्पीड है अगर स्लो आ रही है, आपको कोई एग्ज़ाम देना है, क्लियर करना है, तो आप उसमें अपनी स्पीड कैसे फास्ट करें। तो आज के वीडियो में हम आपको ये बताएंगे, और इसके साथ साथ हमने बेसिक कंप्यूटर कोर्स और जिसमें MS वर्ड, पावर पॉइंट और एक्सेल सब कुछ सिखाया जा रहा है। तो हमारे यूट्यूब पे मिल जाएगा, प्लेलिस्ट के साथ मिल रहा है, वो भी हिंदी में, बिल्कुल आप जाके देख सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो हम कर लेते हैं कि जो आप टाइपिंग करते हैं वह बिल्कुल फ्री में सिखाने वाले हैं आज। तो आपको सिंपली चले जाना है किसी भी ब्राउज़र के ऊपर। तो मैं सिंपली ब्राउज़र के ऊपर जा चुका हूँ और यहाँ पर आपको सर्च करना है टाइपिंग टेस्ट .com। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे दूँगा, तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने सिंपली इस पर क्लिक करा है, तो देख सकते हैं आपको एक ऐसी वेबसाइट जो है ओपन होके आएगी। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन जो है वो मिल जाएंगे और बहुत सारे मोड मिल जाएंगे आपको, जैसे ट्रिकी कीज़ मिल जाएगी, आपके जो काम नहीं आ रही वैसी कीज़ भी मिल जाएगी, लैब भी मिल जाएगी। और यहाँ पर एक जो टाइप रस रेस का ऑप्शन है भी मिल जाएगा। यहाँ पे गेम खिलाया जाएगा आपको और गेम्स भी मिल जाएंगे अलग अलग। तो ये बहुत ही मतलब कि मस्त बोला जाएगा आपको कि आप यहाँ से अपनी स्पीड इंक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप टाइम जो ड्यूरेशन है वो कम ज़्यादा कर सकते हो। तो जैसे कि मैं आपको 1 मिनट का टेस्ट दिखा सकता हूँ, इजी टेक्स्ट, मीडियम टेक्स्ट, हार्ड टेक्स्ट। और यहाँ से सर्टिफिकेट, ट्रिक स्पेलिंग, ब्लाइंड टाइपिंग, स्टोरी टाइपिंग, थीम्ड, प्रोफेशनल। तो देख सकते हैं यहाँ पर कितने सारे जो है टैक्स आप जैसे भी करना चाहे कर सकते हो। जैसे कि मैंने मीडियम टैक्स सिलेक्ट करा और यहाँ पे स्टार्ट टैक्स कर दिया। तो आपको 1 मिनट का टाइम मिलेगा और आप यहाँ से जो है टाइपिंग कर सकेंगे। तो देख सकते हैं मैंने अभी सिंपली कर दिया है। और तो इसमें जो बिल्कुल भी एक ख़ास बात है वो यह है कि आप जिसमें बिल्कुल भी आपको पैसे वैसे कुछ नहीं देना टाइपिंग सीखने का, बिल्कुल फ्री वेबसाइट है आपकी ये, आप इस पर सिंपली कर सकते हो। तो भाई लोग, ऐसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अभी हम आपको दिखा रहे हैं कि आप कैसे टाइपिंग करना सीखेंगे इसमें। तो अगर आपने कहीं पहले टाइपिंग नहीं करी है तो थोड़ा सा आपको फिंगर में प्रॉब्लम आएगी, तो आपको वो सीखना पड़ेगा। और अगर आपको ये सब कुछ कर रखा है आपने, तो ये बहुत ही सिंपल मेथड होता है आपकी जो स्पीड है वो फास्ट कर दिए जाए, जिससे कि आप जो भी आपका गोल है आप उसको अचीव कर सकते। तो देख सकते हैं भाई लोग, मेरा फर्स्ट डे है, मैंने इस पर आज पहली बार टाइपिंग कर रहा हूँ। और देख सकते हैं आप मेरी स्पीड लगभग थोड़ी बहुत तो ठीक आ रही है, पर आई थिंक पता नहीं कितनी स्पीड होगी, अभी टाइम ख़त्म होने वाला है। ये आई थिंक 20-22 के आसपास की स्पीड होने वाली है मेरी। तो देख सकते हैं मेरी स्पीड जो है अभी आपके सामने आने वाली है। रिजल्ट कर लेना। देखो 24 की स्पीड आई है मेरी, फिर भी कम ही है, कोई दिक्कत नहीं, बढ़ जाएगी आप।